बैक टू द माय अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं आपको 30 प्लस साउंड इफेक्ट्स के नेम बताने वाला हूँ जो कि बड़े बड़े क्रिएटर्स सब यूज करते हैं और इसे यूज करके आप अपनी वीडियो को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग और मजेदार बना सकते हैं। और ये सारे साउंड इफेक्ट्स कॉपीराइट फ्री हैं। तो अभी मैं आपको कुछ साउंड इफेक्ट्स दिखाने वाला हूँ और उसके साथ आपको उसका नेम भी शो होगा, जिससे आप नोट कर इजीली डाउनलोड कर सकते हैं।